अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कबाब तो आपने बहुत खाए होंगे, लेकिन आज जो हम बनाने जा रहे हैं वो है रशियन कबाब। तो चलिए हम देखते हैं इसकी मेकिंग। सबसे पहले हमने बॉइल्ड चिकन लिया है। इसमें लिया है मैदा 4 चम्मच, एक मीडियम साइज़ प्याज, एक शिमला मिर्च, 4 उबले हुए आलू, भुनी हुई सिवैया, हरा धनिया, लाल मिर्च पाउडर, चिल्ली फ्लेक्स, हरी मिर्ची, जीरा पाउडर, काली मिरी पाउडर, 2 अंडे। सबसे पहले एक पैन में हम तेल को गरम करेंगे। इसमें मैं जो तेल यूज़ कर रहा हूँ, मैंने इसे एक डिश का चिकन फ्राई किया है। इसमें सबसे पहले जीरा डालेंगे, उसके बाद कटी हुई प्याज, इसको अच्छे से सौते कर लेंगे। फिर इसमें कटी हुई शिमला मिर्च, सब्ज़ी को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब वो नरम हो जाए, देखिए इसको नरम होने को थोड़ा टाइम लगता है। जब ये नरम हो जाए तो इसके अंदर मैं 4 चम्मच मैदा पाउडर मिला लूँगा। इसको अच्छे से भून लेंगे। इसमें हम चिकन को बॉईल करने के वक्त जो पानी बचता है वो डालकर भी इसको नरम कर सकते हैं, या अगर पानी कम लिया है इसकी जगह पे हम इसमें दूध भी मिला सकते हैं। यहाँ हम 1 कप दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें गैस की फ्लेम को हल्का रखेंगे ताकि ये जल ना जाए। इसके बाद हम इसमें हमारा बॉईल किया हुआ चिकन लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम पोटैटो लेंगे मैश किए हुए। अब इसमें डालेंगे चिल्ली फ्लेक्स, ब्लैक पेपर, गरम मसाला, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ी सी प्याज। इसको चूल्हे से उतार लेंगे और एक पैन में लेकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसको अच्छे से गूंद लेंगे। सारे स्पाइसेस, सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए, इसमें थोड़ा सा हरा धनिया और हल्का सा नमक ऐड करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी चिकन में बॉईल करने के वक्त नमक डाला हुआ है। अब इसके फिंगर्स बना लेंगे। सबसे पहले हाथ पे ऑयल ले लेंगे ताकि ये अपने हाथ पे चिपके ना। इसके बाद इसको रोल करना शुरू करेंगे। देखिए, उसको रोल करने का तरीका बहुत ईजी है। इसको पैर के दोनों हाथों से रोल करते हैं तो वो बहुत आसानी से कबाब की शक्ल इख्तियार कर लेता है। ये हो गए हमारे कबाब रेडी। अब इसको 2 अंडों को फेंट कर उसमें डीप करेंगे। इसके बाद हमारी भुनी हुई सिवैयों के ऊपर में कोट करेंगे। सिवैया कोट होने के बाद
देखिए हमारे पूरे कबाब रेडी हो गए। अब एक पैन लेंगे, पैन में हल्का ऑयल लेंगे और इसको शैलो फ्राई करेंगे। यहाँ हमने जो ऑयल लिया है इसमें हमने चिकन फ्राई किया है, इसके लिए इसका कलर ऐसे दिखाई दे रहा है। शैलो फ्राई करेंगे। जब ये गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो जाए इसको टर्न करेंगे। ऐसे ही हम सारे कबाब को फ्राई करेंगे। देखिए इसका कलर बहुत बेहतरीन गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसको सर्व करेंगे। इससे आसान तरीका रशियन कबाब बनाने का कोई नहीं होगा। यहाँ आप इसे कभी भी कहीं भी इजीली बना सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक यू।